हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल मॉम एंड बेबी वर्ल्ड और मैं हूं डॉली। आज की हमारी इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपका बच्चा 6 महीने का है या 6 महीने से कम का, अगर आपका बच्चा है 2 महीने का है, 3 महीने का है, 4 महीने का बच्चा है अगर आपका, और अगर बच्चे को सर्दी खांसी या जुकाम हो गया है, कफ और कोल्ड हो गया है, तो उससे हम कैसे ट्रीट किया जाए, क्या होम रेमेडीज हम अप्लाई कर सकते हैं अगर आपके बच्चे को सर्दी खांसी या जुकाम हो गया है तो। क्योंकि जो बच्चा होता है वो बहुत ज़्यादा छोटा होता हैगा और उसे क्या फील कर रहा है, वो क्या प्रॉब्लम हो रही है उसे वो नहीं बता पाता हैगा। और पेरेंट्स के लिए भी ये बहुत ज़्यादा क्रूशियल टाइम होता हैगा, बहुत ज़्यादा टफ टाइम होता हैगा। क्योंकि इस तरीके से चीज़ों को समझना कि बच्चा क्या परेशानी हो रही है उसे, वो अगर सर्दी खांसी जुकाम हो रहा है तो वो कैसा फील कर रहा हैगा, ये जानना बहुत ज़्यादा टफ हो जाता है पेरेंट्स के लिए। तो उनके लिए भी ये काफ़ी टफ टाइम होता हैगा। तो आज की हमारी इस वीडियो में हम कुछ 4 ऐसे टिप्स देखेंगे, कुछ 4 होम रेमेडीज ऐसी देखेंगे, घरेलू कुछ उपचार ऐसे देखेंगे जिससे आप बच्चों की सर्दी खांसी और जुकाम को ट्रीट कर सके, ठीक कर सके। अगर मैं अपनी बात करूं तो जब मेरी बेटी वरुष्का 6 महीने की थी या 6 महीने से कम की थी, तब उसे 2-3 बार सर्दी खांसी हो गई थी, जुकाम हो गया था। तो मैं यही करती थी कि कुछ ना कुछ अपनी होम रेमेडीज अप्लाई करती थी। उसके साथ में मेडिसिन में चाहती थी कि उसे मैं कम से कम मेडिसिन दूं, क्योंकि इतना छोटा बच्चा होता है, आप उसे ज़्यादा से ज़्यादा मेडिसिन देते हैं तो वो उसके लिए ठीक नहीं होता है। इसलिए अगर आप कितना कम मेडिसिन हो सके उतना ज़्यादा बेटर होता है बच्चे के लिए। तो मैं हमेशा यही प्रेफर करती हूँ कि कुछ अगर होम रेमेडीज़ अगर अपन अप्लाई कर सके तो वो ज़्यादा बेटर होता है। क्योंकि बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा होता हैगा तो मेडिसिन ज़्यादा देना वो ठीक नहीं होता हैगा। और मेरे डॉक्टर भी मुझे यही प्रेफर करते हैं कि अगर बच्चे को कुछ भी प्रॉब्लम हो रही है, कि अगर ज़्यादा सर्दी है तो आप कुछ होम रेमेडीज़ दे सकते हैं, अगर गैस की प्रॉब्लम हो रही है तो आप उसके लिए भी कुछ होम रेमेडीज़ दे सकते हैं। तो होम रेमेडीज़ सबसे ज़्यादा बेटर होती है कि अगर उससे भी कुछ नहीं होता है तो फिर आप बिल्कुल डॉक्टर से कंसल्ट करिए और मेडिसिन दीजिए। बट मैंने तो मेनली होम रेमेडीज़ ही अप्लाई करी हैगी जब भी मुझे कुछ भी प्रॉब्लम हुई है। तो चलिए आइए आज डिस्कस करते हैं हम कुछ होम रेमेडीज़, कुछ ऐसे घरेलू उपचार हम ऐसे देखते हैं जिससे हम बच्चों की सर्दी खांसी और जुकाम को ट्रीट कर सकें। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की वीडियो। अगर आपका बच्चा 6 महीने या 6 महीने से कम का अगर आपका बच्चा है तो उसके लिए सबसे रामबाण उपाय मैं अगर आपको बताती हूँ। अगर बच्चे को कफ एंड कोल्ड हो गया है तो उसके लिए सबसे रामबाण उपाय है आपका ब्रेस्ट फीडिंग। ब्रेस्ट फीडिंग सबसे रामबाण उपाय है अगर बच्चे को कफ एंड कोल्ड हो गया है तो। क्योंकि जो ब्रेस्ट मिल्क होता हैगा, ब्रेस्ट मिल्क के अंदर काफ़ी सारी एंटीबायोटिक्स होती हैंगी। ये एंटीबायोटिक्स क्या करती हैंगी कि मदर की बॉडी से बेबी की बॉडी में जाती हैंगी और बेबी की बॉडी की जो इम्यूनिटी है कि उसको स्ट्रॉन्ग करती हैगी, इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करती हैगी, जिससे जो कोई भी बीमारी अगर बच्चे को होती है वो नहीं होती हैगी, उससे फाइट करता हैगा। जो भी इन्फेक्शन वगैरह है उससे भी फाइट करती है ये एंटीबायोटिक्स। तो ये जो ब्रेस्ट फीडिंग है इसके अंदर सबसे ज़्यादा मात्रा में एंटीबायोटिक्स होती हैंगी और ये बच्चे को इन्फेक्शन, जर्म्स और जो भी डिसीजेस होती हैंगी उनसे लड़ने के लिए ताकत देती हैंगी और बच्चे की जो इम्यूनिटी है उसको भी बढ़ाती है। तो ब्रेस्ट फीड और ब्रेस्ट मिल्क सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है अगर आपका बच्चा 6 महीने या उससे छोटा है तो। ब्रेस्ट फीडिंग आपको ऐसे देनी है कि हर थोड़े थोड़े इंटरवल से आपको ब्रेस्ट फीडिंग देनी है। क्योंकि बच्चा जो बहुत छोटा होता है, अगर बहुत ज़्यादा उसे कफ एंड कोल्ड हो गया है तो वह ज़्यादा लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए ब्रेस्ट मिल्क नहीं ले पाता हैगा, उसे सांस लेने में दिक्कत होती हैगी। तो उसके लिए आप ये करें कि छोटे छोटे इंटरवल्स में नंबर ऑफ़ फीडिंग्स आप बढ़ा दें, बच्चे को फीडिंग्स ज़्यादा दें, ज़्यादा से ज़्यादा दूध दें और उसका जो नंबर ऑफ़ इंटरवल्स है वो आप बढ़ा दें और कम कम ड्यूरेशन के लिए दें, थोड़े थोड़े ड्यूरेशंस के लिए आप उसे ब्रेस्ट मिल्क दें। और ब्रेस्ट मिल्क सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आपका बच्चा कफ एंड कोल्ड हो रहा है तो उसके लिए सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल है आपका ब्रेस्ट फीडिंग। इसके बाद हम देखते हैं कि स्टीम देना बच्चे को। अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा नाक की प्रॉब्लम हो गई है, बहुत ज़्यादा सर्दी आ गई है, खांसी हो गई है, कफ कोल्ड बच्चे को बहुत ज़्यादा हो गया है तो आप बच्चों को स्टीम भी दे सकते हैं। अगर आपका बच्चा 6 महीने या इससे छोटा अगर आपका बच्चा है तो आप स्टीम बिल्कुल दे सकते हैं बच्चे को। पर आपको स्टीम ऐसे देना है कि आप किसी भी एक बाथरूम को पूरी तरीके से क्लोज कर दें और वहाँ पर गर्म पानी को आप चालू कर दीजिए। अगर आप ये नहीं कर सकते तो वहाँ पे एक मार्केट में वेपोराइज़र मिलता है, स्टीम वेपोराइज़र है या ह्यूमिडिफायर के नाम से मिलता है, आप वो भी लेकर के आ सकते हैं। आप गर्म पानी को ऑन कर दीजिए बाथरूम के अंदर और बच्चे को लेकर के वहाँ पे 10 से 15 मिनट आप बैठ जाइए। जैसे जैसे वो स्टीम बाथरूम के अंदर पूरा कवर कर लेगा, बच्चा उसको इनहेल करना चालू करेगा, उससे भी बच्चे के जो नोज़ल है, जो नाक है, वो भी खुलता है, सर्दी की प्रॉब्लम उससे भी दूर होती है। कि आपको पानी में कुछ भी नहीं डालना है, केवल स्टीम, बच्चे को हॉट
स्टीम लेने दीजिए बच्चों को, उससे भी बच्चों की जो नाक है वो खुल जाती है। आप कम से कम 10 से 15 मिनट बच्चे को वहाँ पर लेकर के स्टीम में बैठें और कोशिश करिए कि बाथरूम को पूरा तरीके से पैक कर दें। अगर बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है तो 5 से 10 मिनट भी आप बैठ सकते हैं। ये भी काफ़ी इफेक्टिव होम रेमेडी है कि अगर आप करना चाहें तो, कि जो स्टीम है सबसे जो बेस्ट वे है वो स्टीम लेना ही होता है। अगर बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है तो आप ओरल स्टीम दिलवा सकते हैं उसको। बहुत ज़्यादा पास में नहीं बैठना है आपको, स्टीम के थोड़ी सी दूर बैठना है आपको, और थोड़ी सी दूर थोड़ी देर लेके बच्चे को 10 से 15 मिनट आप लेकर के बैठ जाइए। इसके बाद आता है सरसों के तेल की मालिश, मस्टर्ड ऑयल मसाज बोलते हैं जिसको। सरसों के तेल की मालिश बच्चों के लिए सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होती है कि ठंडों में अगर आप बच्चों की जो मालिश है अगर वो सरसों के तेल से करते हैं तो वो भी काफ़ी बेनिफिशियल होती है। बच्चों की जो बॉडी में हीट जनरेट करती है और बच्चों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होती है। तो आपको करना ये होगा कि जो थोड़ा सा सरसों का तेल लेना है आपको, 1 या 2 चम्मच आप सरसों का तेल ले लीजिए कटोरी के अंदर या कि एक पैन के अंदर, छोटे से पैन के अंदर आप 1 या 2 चम्मच सरसों का तेल ले लीजिए और उसके अंदर 8 से 10 लहसुन की कली को बारीक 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 काट कर उसके अंदर डाल दीजिए और उसको उस तेल के अंदर बिल्कुल गोल्डन ब्राउन कर लीजिए। जब तक वो गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता तब तक आप उसको उसके अंदर डाल करके अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लीजिए। जैसे ही वो गोल्डन ब्राउन हो जाता है आप उस तेल को निकाल करके हल्का सा ठंडा, मतलब थोड़ा ठंडा कर लीजिए, बिल्कुल हल्का कुनकुना हो जाए, फिर उसको आप छान लीजिएगा और उस तेल की मालिश बच्चों की बॉडी पर करिएगा। बॉडी पर आपको कहाँ पे करनी है कि बच्चे के चेस्ट पे करिएगा, पीछे बैक पे करिएगा, पैरों पे और हाथों के तलवों पर अच्छे से उसकी मसाज करिएगा। कोशिश ये करिएगा जो आपका जो तेल है वो हल्का सा स्लाइट गर्म हो, गुनगुना हो हल्का सा, और उसको उसकी मसाज देने के बाद आप बच्चे को अच्छे गर्म पानी से नहला सकते हैं। अच्छे गर्म पानी की बात कीजिए, नहलाइए बच्चे को अच्छे से। वो भी काफ़ी इफेक्टिव होम रेमेडी है बच्चों की सर्दी खांसी और ज़ुकाम को भगाने के लिए। तो ये भी काफ़ी अच्छी होम रेमेडीज़ है, आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी और बेनिफिशियल है। सरसों का तेल तो हमेशा बहुत ज़्यादा गुणकारी ही रहा है, तो ये बच्चों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहता है। इसके बाद हम देखते हैं नेज़ल सलाइन ड्रॉप्स आती हैंगी। एक बॉटल आती है कि नेज़ल सलाइन ड्रॉप्स की, मतलब कि एक नेज़ल सलाइन ड्रॉप्स की बॉटल आती है, नेज़ल बॉटल आती है कि बच्चों की नाक के लिए आती है कि उसकी कुछ बूंदें आप बच्चों की नाक में डाल सकते हैं। अगर बच्चा को बहुत ज़्यादा सर्दी हो रही है कि बहुत ज़्यादा जुकाम हो गया है, बच्चा ब्रेस्ट फीड भी नहीं कर पा रहा है, उसे बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो आप उसकी 1 या 2 बूंद बच्चे की नाक में डाल सकते हैं। नेज़ल सलाइन ड्रॉप्स डाल सकते हैं। कि कुछ भी नहीं होता है कि स्टरलाइन वाटर होता है, स्टरलाइन सलाइन वाटर होता है कि ये जो कि बच्चों की नाक को खोलने के लिए होता है बच्चे ताकि प्रॉपरली ब्रीथ कर पाए। ब्रेस्ट फीड अगर नहीं ले पा रहे तो ब्रेस्ट फीड थोड़ा कर पाए, इसलिए आप ये नेज़ल सलाइन ड्रॉप्स भी बच्चों की नाक में डाल सकते हैं। एक ट्यूब टाइप आता है वो ट्यूब से आप बच्चों की नाक में उसको डाल सकते हैं। 1 या 2 बूंद आप डालिएगा बच्चे की नाक में, जिससे कि बच्चों को सांस लेने में अगर दिक्कत हो रही है, ब्रेस्ट फीड भी अगर वो नहीं कर पा रहा है तो वो ब्रेस्ट फीड भी कर पाएगा, प्रॉपरली ब्रेस्ट फीड कर सकेगा। क्योंकि ब्रेस्ट फीडिंग अगर नहीं कर पा रहा है तो आपको कुछ ना कुछ अल्टरनेटिव तो आपको देखना ही पड़ेगा। तो आप नेज़ल सलाइन ड्रॉप्स भी यूज़ कर सकते हैं। ये छोटे से छोटे बच्चे को दी जाती है कि आप 15 दिन के बच्चे को भी इसे दे सकते हैं। कुछ नहीं होता है, एक स्टरलाइन वाटर होता है इसके अंदर, आप ये भी दे सकते हैं बच्चों को। अगर आपका बच्चा 4 से 5 साल का है आप तब तक इसे दे सकते हैं, इसके कोई भी नुकसान नहीं होते हैं। एंड लास्ट नॉट द लीस्ट, बच्चा जितना ज़्यादा सोएगा उसके लिए उतना बेनिफिशियल होगा। तो बच्चे को जितना ज़्यादा रेस्ट मिल सके उतना ज़्यादा रेस्ट दीजिए। बच्चे जितना ज़्यादा सोते हैं उतना ज़्यादा कवर अप करते हैं इन सब चीज़ों से, बीमारी से, जो भी उन्हें प्रॉब्लम हो रही है उन सभी प्रॉब्लम से ज़्यादा कवर अप कर पाते हैं। तो आई होप मेरी कुछ आज की होम रेमेडीज़ आपके ज़रूर काम आई होंगी। अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और थम्स अप देना ना भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा बेल आइकन को प्रेस करके। हमारी जितनी भी लेटेस्ट वीडियो आ रही है उनके लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।